होगी जो कि गेंद लेकर आती है, क्योंकि गेंद आएगी तभी खेल की शुरुआत होगी। जी हाँ, एक बात बोलो तो सुनिए, नई चमचमाती गेंद अपने हाथ में लेने के लिए वो उत्सुकता जिस तरीके से विवेक राजस्थान साहब ने नई गेंद देखी है वो साफ नजर आ रही है। लेकिन आजकल तो स्पिनर भी नई गेंद से होते हैं शुरू पहले 6 ओवर में। फास्ट डे में आजकल तो स्पिनर्स का भी बोलबाला रहता है। लेकिन एक बात तो तय है कि सिर्फ क्रिकेट में अगर कोई एक्शन है वो गेंदबाज ही शुरू करता है, बाकी सब रिएक्शन है, सब प्रतिक्रिया। तो गेंद